तो मेरा नाम है निर्भय। हेलो गाइस, तो मेरा नाम है निर्भय। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ फ्री फायर की वीडियो। तो गाइस, इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन जरूर दबाइएगा, बेल वाला आइकन जरूर दबाइएगा। समझ रहे हो? समझ रहे हो? चलो भाई, सो हम अभी जल्दी कर रहे। आज पता नहीं पीछे में क्या हो गया, धीरे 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 तोड़ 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 करते चल रहा है। आज आपको आज ही बता रहा हूँ। आज की पता नहीं न्यूज़ क्या है कि हमारा, उसका नाम नहीं पता, लेकिन उसको ऐसे करके नहीं बुलाएंगे। उनका नाम तो नहीं पता, लेकिन पता है वो कौन थे? मिलिट्री कर्नल को जानते? मिलिट्री कर्नल, उसके ऊपर के ना सोल्जर मर गए हमारे, होता है ना, वो मर गए आज। उनका हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया और उनके वाइफ भी मर गई और 14 लोग और थे, 13 लोग और थे, वो मर गए। हेलीकॉप्टर उनका जमीन में गिर गया, क्रैश हो गया। नहीं वो पैराशूट से उतर पाए। चलो भाई, ये बहुत जरूरी है भाई। हो गया। चल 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 स्टार्ट करेंगे लोन वॉल्फ लाइफ में। रुको मैं अभी आता हूँ, रुको रुको। अपन लोग आ चुके हैं। Io muoio da partigiano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao. आ रहा हूँ भाई। इन लोगों ने ट्राई भाई, मेरे को लगा ये सारे रो रहे हैं। ओ भाई साहब, मेरी बहन और भाई दोनों ऊपर आ चुके हैं भाई। 3 फ्लोर का घर है भाई हमारा। वो ऊपर मुझे पता नहीं था, मैं गेम में खेलने में लगा था ना। ओ भाई साहब एकदम से ऊपर आ गए। ओ भाई ऐसे कैसे, ए तूने ऐसी की डैश डैश कर दूंगा तेरे को तो। ऐसे ऐसे कर रहे थे मेरे को, ऐसे करके बात कर रहे थे। ओ भाई साहब
भाई ये गिरा, भाई ये मेरे को डरा रही है क्या? मतलब बहुत बुरा डर गया मैं। मेरे को लगा मम्मी को बता रहे, अब तो मैं तो गया भाई, मैंने कुछ नहीं किया, लेकिन डर सा लगता है यार, क्या पता। कर्नल जी के तरह कुछ छोड़ा है इनको। वही समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो? ओ भाई साहब, ब्लू आई, ओ पता च्युइंगम खा रहा भाई। भाई भाई साहब भूख बड़ी। Preman. Aku udah tahu tuh Abi. भाई यार मारती, मैं आता हूँ, मैं आ चुका। गेस करो कौन सा है? 3, मैं बताऊँ, 3, 2, 1 गो डन। पता चल गया आपको? अगर आपने वो वाली वीडियो तो देख ली तो आपको पता चल गया। इससे पहले वाली वीडियो देख ली तो आपको पता चल जाएगा कि मैं कौन सी उसकी बात कर रहा हूँ। लॉन बॉल। मैं तो जाती जा रहा। देख रहे हो इतना प्रो बन चुका हूँ ना।
तो मैंने संभाल के बताओ। फुली चुली नूडा। फुली चली नूबड़ा। गुरुजी ला उसका मैंने काया तो गाइस आज के बस इतना ही। मिलते आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।